वो मुझे प्यार करती है ये तुम्हें पता है, तुम मुझसे प्यार करती हो ये बात इसे भी पता है। जब तुम दोनों मुझसे प्यार करती हो तो एक को छोड़ दूं क्या? मेरा प्यार मैथमेटिक्स की तरह कैलकुलेट करके, इकोनॉमिक्स की तरह खर्च करके नहीं बता सकता। मुझे तुम दोनों से प्यार है, दूसरा कुछ नहीं। भगवानों में भी बहुत सारे भगवानों की दो पत्नियां हैं, ऐसा लॉजिक मैं नहीं बता रहा हूं। लव से बड़ा लॉजिक होता है। मेरे बिना तुम दोनों कैसी रहोगी मुझे नहीं पता, लेकिन तुम दोनों के बिना मैं बिल्कुल नहीं रह पाऊंगा। लेकिन मुझे दो हिस्सों में बांटने की बिल्कुल कोशिश मत करना। मैं तुम दोनों में से किसी एक को भी नहीं छोड़ूंगा।